अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास गाड़ी है L200 2006 मॉडल। इसका इंजन ओवरऑल करने के बाद कल इसको लगाया, तो आज सुबह जब मैं इसको स्टार्ट कर रहे हैं तो एक तो ये चेक इंजन लाइट दे रही है और दूसरा इसके आरपीएम स्टेबल नहीं है। तो अभी मेरे पास ये ब्लूटूथ वाला स्कैनर है, वो लगा के हम चेक करते हैं कि आया इसमें हम इसका फॉल्ट ट्रेस कर सकते हैं या नहीं, और उसको ठीक भी कर सकते हैं या नहीं। तो यहाँ पे ये राइट पाँव के साथ इसकी पोर्ट होती है नीचे, यहाँ पे ये लगा देते हैं। उसके बाद हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। मोबाइल की स्क्रीन पे हमने यहाँ पे टार्क प्रो इंस्टॉल की हुई है, वो ओपन करते हैं। ओपन करके तो इसमें हमें प्रोफाइल सेलेक्ट करना होगा L200 का, वो मैंने इसमें सेव किया हुआ है, तो वो हमने सेलेक्ट कर लिया। तो ब्लूटूथ कनेक्ट होती है, तो फिर हम इसका फॉल्ट चेक करेंगे। ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं हो रही, शायद ब्लूटूथ फ़ोन की ऑफ़ है। मैं ऑन कर लेता हूँ, यहाँ से मैंने ब्लूटूथ को कर दिया ऑन। तो अभी ये थोड़ी देर में कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद हम इसके फॉल्ट चेक करेंगे। ये कनेक्ट हो चुका है, ये ब्लूटूथ कनेक्ट हो चुकी है, अभी गाड़ी से कनेक्ट नहीं हुआ, ये अभी कनेक्ट हुआ है। यहाँ पे आप देखें कि इसके आरपीएम यहाँ भी स्टेबल नहीं है। तो यहाँ पे फॉल्ट कोड वाले ऑप्शन में जाकर हम इसका फॉल्ट चेक करते हैं कि गाड़ी में क्या फ़ॉल्ट है। ये थोड़ी टाइम लगाता है। तो अभी सबसे पहला फॉल्ट जो इसमें सामने आ गया वो है कैमशाफ्ट सेंसर का। तो अभी ये स्कैन हो रहा है कंप्लीट, इसको स्कैन होने दें, फिर इसके बाद हम गाड़ी में जाके चेक करेंगे कि एक्चुअल इसमें क्या फ़ॉल्ट है। तो कैमशाफ्ट सेंसर का ही इशू है, सिर्फ एक ही फ़ॉल्ट इसने बताया और फॉल्ट इसमें नहीं है गाड़ी में। तो अभी हम मोबाइल स्क्रीन को ऑफ़ करेंगे। ऑफ़ करने के बाद हम जाके गाड़ी में चेक करते हैं कि गाड़ी में क्या इशू है। दोस्तों, गाड़ी में मसला ये था कि यहाँ पे जो है ये इसका ये जो है इसकी क्लिप ये टूटा हुआ भी है, और ये वायर ऊपर से घुमा के लगाई हुई थी, तो ये पीछे खिंचा हुआ था, ये प्रॉपर उसके साथ जो है वो जुड़ा हुआ नहीं था, ये हिल जाता था वापस। तो इसको घुमा के यहाँ से नीचे लगा देते हैं। लगा के तो फिर हम गाड़ी को दोबारा स्टार्ट करेंगे। दोबारा स्टार्ट करके हम देखते हैं कि इसका फॉल्ट क्लियर हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पे ये गाड़ी हमने कर दी, करते हैं स्टार्ट। तो गाड़ी स्टार्ट करने के बाद ये हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अभी गाड़ी स्टेबल है, लेकिन लाइट इसकी फिर भी ऑफ़ नहीं हुई। चेक इंजन लाइट ऑफ़ करने के लिए हमें दोबारा इसको मोबाइल के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ से हम इसको दोबारा खोल के फॉल्ट दोबारा चेक करेंगे, क्योंकि वो फॉल्ट जो है वो ईसीएम में सेव हो चुका होता है, तो उसको यहाँ से क्लियर करना पड़ेगा। ये फॉल्ट जब ये स्कैनिंग कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद ऊपर 3 डॉट में हम जाएंगे, वहाँ से हम इसको क्लियर कर देंगे। तो अभी ये एक ही फॉल्ट शो हुआ है, यहाँ से हम इसको ओपन करेंगे, क्लियर फॉल्ट ऑन ECU को ओके करेंगे, तो ये हमारा फॉल्ट जो है ये इसमें से इरेज हो जाएगा। ये फॉल्ट हमारा इरेज होने के बाद अभी हम दोबारा जाएंगे अपनी गाड़ी की तरफ और गाड़ी को चेक करते हैं कि गाड़ी का क्या पोजीशन है। अभी हम गाड़ी को दोबारा करेंगे स्टार्ट करके देखते हैं कि उसमें चेक इंजन लाइट आती है या नहीं आती। ये गाड़ी हमारी जनाब ये अभी स्टार्ट हो चुकी है, अल्हम्दुलिल्लाह लाइट भी ऑफ हो चुकी है और बिल्कुल स्टेबल है, इसमें कोई किसी किस्म का इशू नहीं है। अगर मेरी वीडियो से आपके नॉलेज में कुछ इजाफा हुआ हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए।